राधे राधे जी सबको, मेरी प्यारी प्यारी राधे जी। हम लोग प्रयागराज से स्नान करके आ गए हैं जी, ठीक ठाक बढ़िया। मैंने वीडियो आके डाला था। देखो जी, मैं काढ़ा बनाने लगी हूँ। एक गिलास पानी ले लिया, 3-4 पत्ते अमरूदां दे पाते हैं। गला खराब है, मलट्ठी पाती है, जीरा पाता है। हर चीज़ हल्की हल्की पानी है, बहुत ज़्यादा नहीं पानी। जवैन 2 दाने पाते हैं। गुड़ थोड़ा जहा पाना, देख लेना ठीक लगता है। बस आधा गिलास रह जाएगा पानी का। काली मिर्च भी पानी है। 4 दिन काढ़ा पियांगे, गला ठीक हो जाएगा। बाकी दर्शन बहुत वधिया हुए है जी, 9-10 दिन लग गए जी, बहुत वधिया सी जी सारा कुछ। पता नहीं किवें परमात्मा ढाके ले गया, किवें ले आया। बस नमक नहीं पाया, कईयां नमक सैट हुंदा, कईयां गले च नहीं, मैं नहीं पाया। काढ़ा तैयार है जी, देखो बस गरम गरम में पीना है, चाह तरह। इन्हें पीना जी गरम। राधे राधे जी, प्यारी प्यारी राधे जी। तुसी भी बनाओ जी, गला खराब है तो पियो जी। राधे राधे जी।